भाई पटक प्रसाद लल्लन जी, काफी दिनों बाद दिखा है तुम इधर हमें ये इलाके में। क्या बताएं पटक प्रसाद, आजकल बहुत बहुत ही काम पड़ा है। अच्छा, तुम दफ्तर वाले हो, तुम्हें काफी काम रहता है। मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं? क्या करें दफ्तर के पिछले चक्कर हफ्ते में। कहाँ गए थे तुम? पिछले हफ्ते हम यहीं तो थे। अरे कहीं गए थे तुम 4-5 दिन के आने। अरे भाई साहब, हम सुपरी गए थे। ये सुपरी का कहते हो तुम? सुपरी का है? यूनिवर्स का नाम सुने हो? जे का होते? अरे भैया, यूनिवर्स का नाम ना, ब्रह्मांड तो सुने हाँ, होंगे। ब्रह्मांड सुने हैं हम। ब्रह्मांड जी का जहाँ निवास होता है। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। अरे भैया, अपनी दुनिया जहाँ बसती है, अच्छा, एक ब्रह्मांड के अंदर एक मिल्की वे नाम का वो है। ये मिल्की वे का होता है? मिल्की वे का होता है। हम कछु वो आकाश गंगा की तो बात नहीं करत। हाँ, अरे पढ़े लिखे हो तुम। अरे हम भी तो छाप थोड़ी है, हम हिंदी में पूरी 5वीं पास है। पूरी पांचवी। पूरी 5वीं। आकाश गंगा तो जानत हो ना? जानत है। आकाश गंगा के अंदर एक पृथ्वी नाम की गोल आकार सा एक वो है, प्लेनेट। अबे ग्रह होता है, वो ग्रह होते हैं। उसको अंग्रेजी में प्लेनेट कहते हैं। प्लैनेट। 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 अच्छा। प्लैनेट। हाँ। प्लैनेट। प्लैनेट। हाँ, प्लैनेट। अरे सही वाह। से सीखो अंग्रेजी हमसे। अब तुमसे कक्षा लेना हम सिर्फ इंडिया ये पढ़ने लिखने की। हाँ तब तुम हमें सब सिखाई दियो। हाँ। उसके बाद हम सीधा कहाँ तक पहुंच गए थे? हम ग्रह तक पहुंच गए थे। ग्रह तक, पृथ्वी नामक ग्रह तक पृथ्वी नामक ग्रह तक पहुंच गए थे ना? पहुंच गए। बस उसी के अंदर एक हिंदुस्तान नाम की जगह है, भारत नाम तो सुने होगे। जहाँ में तो अपन रहते हैं। हाँ तो बस भाई, उसमें 29 राज्य हैं। 29 राज्य हैं। पढ़े हो ना? ये 5वीं पास हो ना? एक तो पढ़े हैं। हाँ, 29 राज्य हैं। हमें 29 राज्य में से एक है मध्य प्रदेश। हाँ, मध्य प्रदेश में अपना गांव बसत है। नाम तो सुना ही होगा मध्य प्रदेश का, जिसमें अपना गांव बसत है। जिसमें अपना गांव बसा है। वही मध्य प्रदेश के पास में एक ग्वालियर नाम की जगह है। मध्य प्रदेश के अंदर एक ग्वालियर नाम की जगह है। अच्छा बाबू, हम जहाँ से बाहर तो गए नहीं है, तो हमें जहाँ की दुनिया तो पता नहीं है। तब भाई तो बता रहे हैं। बताओ फिर हमें। आज आग भी मस्त जल रही है। तुम्हारे इंतजार में जलवाई थी हमने, जल जल के वो आधी हो गई, तुम तो तब आए। क्या करें भैया? हाँ, तो अपन मध्य प्रदेश में ग्वालियर पहुंच गए। मध्य प्रदेश में ग्वालियर। अच्छा, ग्वालियर। हाँ, ग्वालियर पहुंच गए। ग्वालियर के जस्ट बाजू में बिल्कुल चिपका हुआ 120 किलोमीटर दूर एक शिवपुरी नामक शहर है। शिवपुरी। शिवपुरी। शिवपुरी शिव जी की पुरी है क्या वो? जी हाँ। अच्छा, पहुंच गए। पहुंच गए ना अब शिवपुरी? तो अब- ऐसे है रास्ता पता अगर हम शिवपुरी का। कहीं जाए तो ऑटो वालों को यही पता बताएं। हाँ, ऑटो वाले को यही पता बताइए शिवपुरी जाने का। ठीक है बाबूआ, हम यही बताएं शिवपुरी जाने का एड्रेस। 1 मिनट, हमारा फोन बज रहा है। अच्छा, हम तो फोन लेके ही नहीं आए। हेलो, हाँ कौन बोलत है? हम 2 मिनट में आवत हैं, तुम जब तक आग तापत हम आते। 2 hours. हाँ, काम हो जाएगा तुम्हारा। तुम थोड़ा कछु दे दियो बस, समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? काम हो का जाएगा। तुम छोड़ गए पूरी यार, ठंडी हो गई। 1 मिनट, आओ आओ आओ। अरे लल्लन जी, बटक प्रसाद, तो मैंने आ गई बुझा दी। तुमने बजवा दी, तुम चले गए, आग बुझ गई। हमने का को बुझवा दी? तुम्हारा फोन तो आओ दफ्तर से। अब दफ्तर में आना। अब तुम पढ़े लिखे हो, क्या चक्कर में। करें? अरे सही तो समझ दिक्कत गए, है, हम समझ दफ्तर गए। वालों के साथ बड़ी अब तुम जो परेशानी। दो, तुम एक चीज दो। हाँ पूछो। तुम जो शिवपुरी पहुंच गए,
हाँ शिवपुरी पहुंच गए। अब शिवपुरी में तुमने कहा देखो, ऐसा तो तुम्हें अच्छा नहीं लगा वो। शिवपुरी में पता है रोड सबके बाप की है, अच्छा क्योंकि ताऊ विधायक, चाचा अच्छा। नेता, इसलिए रोड सबके बाप की है। ये बात, अब हम रोड तो सीमेंट की होता है। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। सीमेंट की ना ही है वो। सीमेंट तुमने कहाँ से सीखो बे? तो वही सिखाओ जो तुम जब मकान बना, तो मकान में तुम कह रहे थे सीमेंट लेके आने, हमें बजरी लेके आने। उसे सीमेंट नहीं कहते, उसे सीमेंट कहते हैं। सीमेंट। सीमेंट। अच्छा तो तुम ऐसी सिखाते रही हो हमें। अरे तुम चिंता ना करो। हम तुम्हें कभी खिलाएं इससे बदले। अरे हम तो हैं। तुम्हें खिलाएं। का खिलाओगे बे? तुम्हारी कछु पसंद- अच्छो सो खिला दो। तुम्हारे समझ रहे हो, समझ रहे हो आप? पसंद की चीज लाए हम। अरे पटक भैया तुम तो ग्रेट हो। तो अब हमें अंग्रेजी की कक्षा दे दी हो तुम। और दे दे, पक्का दे दे। तो अब बताओ, तुम पहुंच गए भैया शिवपुरी, तुमने देखा कि सबके बाप की रोड है, सब पापा के विधायक है, चाचा चाचा बड़ा नेता है, पता नहीं क्या बोल रहे, तुम्हें समझ में ही नहीं आया। हाँ अब हम तुम्हें बताते हैं। वहाँ पे हम एक गली में घुसे, वहाँ पे बच्चे खेल रहे थे। खेलने के बच्चे की उम्र है खेलने की। अरे बच्चे रोड पे खेल रहे थे। कहाँ खेल रहे हो? वो खाली खेल नहीं रहे थे, लोट लोट के खेल रहे थे। क्या कह रहे हो? हाँ अभी कोई गाड़ी वाड़ी आला आके उड़ा गया तो फिर क्या करेंगे बच्चे? बताओ आप। सही बात है ये तो। लेकिन ये उनके माता पिताओं को समझ में नहीं आ रही। ये लोग कहाँ से आते हैं? बीच रोड पे खिलाते हैं बच्चों को। हाँ तो तो इसलिए- कहो वो। तो रोड उनके बाप की, क्योंकि चाचा विधायक, चाचा नेता, इसलिए रोड के बाप की। तो गलती उनकी ना, गाड़ी ठोकने वाले की गलती फिर तो। गाड़ी ठोकने वाले की ही गलती होती है हमेशा। अच्छा क्योंकि रोड उनके बाप की रोड है हाँ इसलिए। इसलिए। सही पकड़े, हम सही पकड़े जाओ, सही पकड़े। हाँ सही पकड़े। एक मिनट में जरा फोन आवत है। फिर से आओ तुम्हारा फोन। हाँ हेलो, हम आवत हैं 2 मिनट। हाँ तुम 2 मिनट करके 2 मिनट में आ जाइए। नहीं 2 ही मिनट में आ रहा है, बस 2 मिनट में। हाँ हम आते हैं। हाँ हेलो। हाँ ये ललन जी ऐसे ही है, भगा जाता है मैं छोड़ छोड़ के बार बार। आग ठंडी पार रही इनने पूरी, अब क्या किया जाए? 2 hours. ये ललन जी भी ना बार बार पता नहीं कहाँ चले हाँ जाए। हो जाएगा। अरे दफ्तर हम आएंगे तुम सुपरी 2 घर मिनट से। की कहते 5 मिनट हो गए हाँ। तुम्हें। बस हो। हाँ तो हाँ। भैया तो तो 5 भैया- मिनट की कह गए थे, 2 मिनट में नहीं आए तुम, 2 मिनट के क्या गए। करें तो अब भैया? तुम छोड़ो, अब मैं अपने वो बताओ जैसे तुम गए पहले थे। ये खा लें, देखो हाथ में ही रखी है तब से। खाओ फटाफट खाओ। कैसा है? यहाँ में कुछ नए मिलाए हो का? अरे इलायची की दाने मिलाए हम। सही बताओ। सही बोल रहे। तो अब तुम बताओ, तुम आगे शिवपुरी पहुंच गए, वहाँ रोड सबके बाप की है, तो अब आगे जाके कब आओ तुम्हारे साथ, जो तुम हमें कहीं की रोड सबके बाप की है। हमने ये देखो बच्चों हाँ, की क्या तुम्हें देखा? बताई। अब हम पहले सीधे गए, हमने ऑटो रिक्शा पकड़ी। और वो 3 पहिए वाली जो अपने आई थी एक बार गाँव में। एक बार आई थी ना अपने गांव में, वो वो तो ऑटो रिक्शा वो रिक्शा होते हैं, रिक्शा होते हैं भाई, रिक्शा बोलते हैं ना। रिक्शा नहीं, ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा, अब हम हाँ। सीख गए। ऑटो रिक्शा समझ गए सिखाते ना? रहिए हमें ऐसे ही। तो ऑटो रिक्शा में हम बैठे, बैठ गए भैया। थोड़ा आगे चले, 5 मिनट ही चले होंगे मुश्किल से, कि आगे लग गो जय लंबो जाम। जाम, जाम का होता है जहाँ ट्रैफिक ट्रैफिक। ट्रैफिक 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 होता है, जाम नहीं समझते कब है? वो जहाँ वो- गाड़ियाँ फंस जहाँ जाएं। जहाँ अपनी बैलगाड़ी रुक जाती है, बाई जाम कहते हैं। हाँ जहाँ अपनी बैलगाड़ी रुक नहीं जाती। अच्छा अब समझ भाई, गए। ये अब- जाम अब- कहते अब- हैं। अब समझ गए हम तुम्हारी सीधी बात। जहाँ अपनी बैलगाड़ी रोकाते हैं वह ट्रैफिक जाम कहते हैं। हाँ शहर वाले उसको ट्रैफिक जाम के नाम से कहते हैं, कहते हैं। ट्रैफिक जाम। समझ गए? अब तुम समझ आगे गए। बताओ। तो ट्रैफिक जाम में हम फंस गए। आगे चल के बहुत देर हो गई खड़े खड़े, 1 घंटा 2 घंटा 3 घंटा 5 घंटा हो गए वहाँ ठाड़े ठाड़े। का कोरोना है कब है? कोरोना ने वो तो नेक जरा सी खांसी है।
तो दवाई हमसे ले ली, हम बता दें, हम पढ़े लिखे जो ठहरे। तुम दफ्तर वाले ठहरे यार। हाँ, दफ्तर तो वाले। अब तुम ऑटो रिक्शा में 5 घंटे रुक गए। 5 घंटे रुक गए। उसके बाद हम आगे उतरे ऑटो रिक्शा से, हमने गाड़ी वाले को भगाया, हमने गाड़ी रुको आगे- रुको, तुमने देखा ये आग पूरी ठंडी पड़ गई तुम्हारे चक्कर में, बार बार फोन पे जा रहे थे तुम बात करने। नहीं नहीं, अब नहीं जा, अब क्या करें ऑफिस के आप बाद। जल्दी जल्दी बता तुम कहाँ गए थे। हम गए आगे। आओगे। अब आगे खड़ी थी एक जीप, जीप जीप 4 पहिया की गाड़ी। अच्छा, जहाँ से अपन शहर जावत हैं, ग्वालियर शहर जाते भाई। भाई अच्छा ग्वालियर नहीं होता बे, ग्वालियर होता अच्छा, है। ग्वालियर। ग्वालियर। हाँ, ग्वालियर जावत हैं, वही जीप खड़ी होगी वहाँ पे। हाँ, वही जीप खड़ी थी। फिर उसका आदमी आया, जो उसका मालिक था, जो से 20 रुपए खड़ा कर गया वो। हाँ वो आया। लोगों ने पूछी कि भैया काय खड़ी कर गए। मैंने बोली वो रोड तो मेरे बाप की, क्योंकि ताऊ मेरा विधायक, चाचा मेरा नेता, इसलिए रोड उसके बाप की। लोग का चुका ही नहीं पाए। हम भी कच्चे मर माल गए। बताओ तुम, शिवपुरी रोड सबके बाप की है ना। सबके बाप की। बताओ, तुम किधर भी पूछो। पूछ लो ना, कहीं खैर, भी घूम ले। फिर हम जाने का हमने सोचा, चलो सुपरी घूमना छोड़ो, आज जाम में रात हो गई थी, तो हमने सोचा चलो अपनी धर्मशाला चले सुबह। अच्छा में हाँ रोकवा थे, अपन रोकते हैं। रोकबत है, हाँ, धर्मशाला चले। वहाँ के लोग हाटल कहते हैं भाई। हाटल। हाटल हाटल, अरे वाह। हाटल नया- कहते हैं। तुमने नया शब्द चला दिया मैं शब्दकोश में। हाटल। धर्मशाला को अंग्रेजी में हाटल कहते हैं। हाटल पहुंच गए तुम। हाटल पहुंचे। एक मिनट तुम जब फोन एक अगली बार से घर रख के आई हो। मैं अगली बार से पक्का इसको घर फेंक के आए। हेलो, 2 मिनट में आवत है। अब बड़े अधिकारी का फोन है, आ रहे। हाँ हेलो, हाँ आते, हाँ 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 हाँ। लल्लन जी तो अब ऐसी अब पूरी आग ठंडी कर दी इनने। अब मैं अगली बार से ना बुलाऊंगा ही नहीं। 2 hours. यहाँ पे लल्लन जी तो बहुत देर लगा हुआ था। अगली बार से हमें ना बिट्टू जी बुलाए, लल्लन जी बुलाए ना इस अगली बार से। हमारी पूरी आग ठंडी पार दी बैठे बैठे अकेले। हाँ हाँ हाँ। लल्लन जी तुम बहुत हाँ। खराब आदमी हो। अरे खराब कहा है? हाँ बार बार जा रहे हो तुम, बार बार आ रहे हो। हाँ क्या हो नहीं गई? तो अब बताओ, तुम लॉज पे पहुंच गए, अपनी धर्मशाला पे पहुंच गए। हम अपनी धर्मशाला पे पहुंचे। हाँ, वो पुड़िया खत्म हो गई वहाँ पे। हम थोड़ी रखे- सी हम- और हम रखे हैं तुम्हारे लिए और ले लो। थोड़ी सी और हो जाती तो तुम मजा आ इतने जाता। पुड़िया मत खाया करो, डॉक्टर वाले लोग सारे पुड़िया खाते रहते हो, कुछ खाते नहीं है। बहुत खाने लगे हैं। और तुम खाना माना भी खाते हो कि नहीं खाते? खाते हैं, खाना ही खा के तो आए हैं, तभी तो ठंडे लग आई। तो अब जल्दी जाओ, तुम जल्दी जाओ, मेरे को सोने का टाइम हो गया। मेरा सोना सुबह सुबह 4 बजे उठ के मैं अपने खेत में पानी देने जाना है। चिंता नहीं करो, तुम बता डॉक्टर वाले तुम 10 बजे अरे जाओ, तुम बता रहे जल्दी तुम्हें। बताओ। अब तुम गुस्सा दिला रहे तुम हमें। बस हम्म। पुड़िया खा जाओ, पुड़िया। हम पहुंचे धर्मशाला। धर्मशाला वहाँ पहुंचे। थी किसी की शादी, शादी? बारात आ रही थी। हमने सोची भैया किसकी बारात है, हमने पूछी लोगों से। लोग क्या बोलते हैं, भाई चाचा की इस बारात थी, जो चाचा नेता है सबका। और जो लोग हमें सवेरे से मिले वो सब उसकी बारात में नाच रहे थे। रोड के देते का वो भी। वो पूरी रोड घेर के चल रहे थे। तो हम काहे भाई क्या करें भैया, उनके रोड सबके बाप की, क्योंकि चाचा ताऊ उनके विधायक जो कि बारात में नाच रहे थे, और चाचा और नेता? चाचा नेता जो दूल्हा है। अच्छा, जा तब ये चक्कर में चक्कर में पूरी रोड उनके बाप बाप की। की। सही क्या बताओ। करें? चलो भैया, अब सुबह सुबह दफ्तर वापस जाना है। आग तो ठंडी हो गई। तुमने पढ़ा नहीं, ठंडी आज ठंडी नहीं थी। एक मिनट, हाँ पढ़ गई। क्या करें, चलो जब घर चलते हैं, थोड़ा सो के आए, फिर कल सुबह दफ्तर जाना है। तुम्हें भी अपने खेत पे हल चलाने जाना होगा। जानो है ना। तो बस चलो सुबह से अब चलते हैं, अभी रात में। चलो ठीक है लल्ला जी, राम राम। राम राम भैया, राम राम। और अंग्रेजी की कोचिंग सिखा दिया हमसे ही हमें लियो। लंगे। समेंट का समय सिखा दो, समेंट सिखा दो। समेंट लगाई थी तुमने यार अपने घर में। समेंट। समेंट। शाबाश। और ग्वालियर। हाँ, आपको भी अगर सीखनी हो तो हमसे कांटेक्ट कीजिए। लल्लन जी to कोचिंग लल्लन- क्लासेस। लल्लन जी कोचिंग क्लासेस।
सुबह 9 बजे से 10 बजे तक पार्ट टाइम बिजनेस। पार्ट टाइम बिजनेस। सिखा देंगे मैं तक। चलो चलो अब चलते चलो राम हैं। राम राम राम। तो भैया सवन को राम राम। नमस्कार। बटक भैया, लल्लन जी, कैसा लगा हमारा वीडियो आपको कमेंट करके जरूर बताना। और हम एक चीज, अमन आप तो बोलो, लल्लन जी और मेरे भाई अमन आप तो अच्छी बोलो। अरे हम क्या बोले, देखो भैया, अगर कोई को कोचिंग लेनी हो अंग्रेजी की तो हमसे मिले आके। जो कि आपको सीमेंट का सीमेंट जरूर पड़ाएगा। हाँ तो गाइस बहुत हो गया आज के लिए वीडियो कॉमेडी। हाँ। तो गाइस जरूर बताना कैसी लगी आपको ललन जी और बटुक जी की गुफ्तगू। कैसी लगी आपको जरूर बताना गाइस कमेंट करके। तो जरूर बताना guys, और जरूर बताना कि किस किस के शहर में रोड किस किस के बाप की है। हाँ, और अगर गाइस अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, जो नीचे आ रहा बटन, ऐसा बटन आएगा होगा लाल कलर का, उसको जरूर दबा देना। और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना ना भूलें, ऋषि शर्मा बिल्कुल भूल जाए 9495। बिल्कुल भूल जाए। नहीं गाइस, इंस्टाग्राम पे ऋषि को एक चीज फॉलो करो। हमारा बनाने का ये सिर्फ एक वो था मोटिव। हाँ गाइस देखो, आप लोगों घर हम वालों लोगों की ने, गालियां पड़ रही थी हमारे ऊपर। हाँ क्योंकि हम लोग फूड व्लॉग कर रहे थे तो उससे कुछ नहीं हो रहा था। हम लोग व्लॉगिंग भी कर रहे थे तो अभी कुछ नहीं हो रहा था। क्यों? क्योंकि हमारा पेट बढ़ा था केवल, सिर्फ पेट ही बढ़ रहा था हमारा, और कुछ नहीं, ना सब्सक्राइबर्स, ना लाइक्स, ना व्यूज। ना व्यूज, कुछ नहीं। तो गाइस जो कोई भी इस वीडियो को देखे, फर्स्ट कॉमेडी वीडियो आपके यार स्टूडियो से आई है, लाइक जरूर करना। लाइक कर, सबसे ज़्यादा शेयर करना और लोगों से बोलना कि इसको सब्सक्राइब करें क्योंकि आगे शायद से और अच्छी कॉमेडी वीडियो आएगी। हमने हमारे इस बार वीडियो में 100% दिया। 100% के लिए 1 लाइक तो बनता है। तो भैया लल्लन जी की तरफ से नमस्कार। और बटक भैया की तरफ से राम राम। जय श्री राम जय भैया। हो।